जब पशु को लगातार खांसी, नाक से पानी, आंखों में जलन या सांस लेने में तकलीफ होती है, तब सबसे ज़्यादा परेशान होता है पशु नहीं, बल्कि आप, क्योंकि उनकी ज़ुबान नहीं होती बताने की कि उन्हें कितना दर्द हो रहा है। सर्द हवा, गंदगी, बैक्टीरिया और वायरस एक पल में उनकी रेस्पिरेटरी सिस्टम को कमज़ोर बना देते हैं, और अगर सही ट्रीटमेंट टाइम पर ना मिले तो इन्फेक्शन और भी बढ़ सकता है। इसीलिए वरावेट लेकर आया है हर्बल कफ लिक्विड। 16 शक्तिशाली जड़ी बूटियों का संजोग खांसी, जुकाम, नेज़ल फ्लूइड और वाटरी आइज में तुरंत राहत, एयरबोर्न एंड वाटरबोर्न पैथोजन से सुरक्षा, वेट ट्रस्टेड और डेली यूज़ के लिए सेफ फार्मूला। रोज़ की डोज से पशु की सांसों को मिले हर्बल प्रोटेक्शन और आपको मिले सुकून, क्योंकि उनका स्वस्थ रहना ही आपका सच्चा लक्ष्य है।